Assalamu alaikum students, I hope you all are doing well. Let's get start our today's lesson. In our previous lecture, we have discussed about flasks and pipette. Now we are going to solve the exercise of chapter number 8. Here the first question is, encircle the correct option. The first MCQ is, an electronic balance is used to measure. We know that an electronic balance is used to measure mass, so the option C is correct option. The next MCQ is, the SI unit of mass is kilogram. In this chapter, we have learned that the SI unit of mass is kilogram, so the option A is correct option. The next MCQ is, which of the following liquids makes the meniscus opposite to the others? And we have learned that mercury is the liquid which makes the meniscus opposite to the other liquids, so the option A is correct option. The MCQ number 4 is, which of the following is SI unit of volume? We know that the SI unit of volume is meter cube. The next MCQ is, a mass of 2 kilogram is equal to. As all options are given in the units of gram, so we multiply 2 with 1000 to convert this into gram. And the answer will be 2000 gram, so the option B is correct. The next MCQ is, which of the following relation is correct relation? Among all these relation, this relation is the correct, that is 1 milliliter is equals to 1 centimeter cube, so the option C is correct option. The next MCQ is, a length of 50 millimeter is equal to. As in this MCQ, all options are given in the units of meter, so we have to convert millimeter into meter. When we divide 50 with 1000, then the answer will be 0.05 meters. So the option B is correct option. The MCQ number 8 is, 25 centimeter cube is equal to. We know that 1 milliliter is equals to 1 centimeter cube. So the 25 centimeter cube is equals to 25 milliliters. The MCQ number 9 is, 1 kilometer is equals to. We know that 1 kilometer is equals to 1000 meter. So the option C is correct option. The next MCQ is, pipette are commonly used for. In the topic of pipette, we have learned that pipettes are used for transferring measured volume. So the option C is correct option. The next question is, match the words of column A with those of column B. The first word is mass. So we know that mass is measured by balance. The second word is length. We measure length with meter rule. The third word is volume. So the volume is measured by flask. The next word is time. We measure time with digital watch. The next word is unit, and unit is a standard quantity. Then the question number 3 is short answer questions. The first question is, define a physical quantity. The answer of this question is on page number 113. About physical quantities, we have learned that physical quantities are the quantities which can be measured, for example, length, mass, time, etc. The next question is, define the term prefixes. The answer of this question is on page number 115. The prefixes are the words or letters added before SI units such as milli, centi, kilo are known as prefixes. The next question is, what is a meter rule? The answer of this question is on page number 116. About meter rule, we have discussed that a meter rule is a 1 meter long graduated stick and it is used to measure the length of object or the distance between two points. The next question is, how many milliliters are there in 1 decimeter cube? We know that 1 decimeter cube is equals to 1000 milliliters, so there are 1000 milliliters in 1 decimeter cube. The next question is, how many seconds are there in 1 solar day? As we know that in 1 solar day, there are 24 hours, 60 minutes and 60 seconds. So we multiply 24 hours with 60 minutes and then 60 seconds, then the answer will be 86,400 seconds. So in 1 solar day, there are 86,400 seconds. उर्दू मीडियम के स्टूडेंट्स इन क्वेश्चंस के आंसर किस तरह से देंगे? जो हमारे पास पहला सवाल है कि दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। इसमें जो हमारे पास फर्स्ट एमसीक्यू है कि इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस किसकी पैमाइश करने के लिए इस्तेमाल होता है, तो हमें पता है कि इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस मैस मालूम करने के लिए इस्तेमाल होता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जीम। नेक्स्ट एमसीक्यू है, मैस का एसआई यूनिट है। हमें पता है कि मैस का एसआई यूनिट होता है किलोग्राम, तो इसका अलिफ ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन होगा।
नेक्स्ट एमसीक्यू है, मंदरजा जैल मायात में किसकी हलाली सदा यानी किसकी मनिस्कस दूसरों से मुख्तलिफ होती है। तो इस चैप्टर में हमने डिस्कस किया था कि मरकरी एक ऐसा लिक्विड है जिसकी मिनिस्कस बाकी तमाम मायात के मिनिस्कस से मुख्तलिफ होती है। सो दिस ऑप्शन इज करेक्ट ऑप्शन। नेक्स्ट एमसीक्यू है, मंदरजा जैल में से वॉल्यूम का यूनिट कौन सा है। तो वॉल्यूम का यूनिट होता है मीटर क्यूब, तो जीम ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट एमसीक्यू है हमारे पास कि 2 किलोग्राम मैस बराबर है, हमारे पास जितने भी ऑप्शन हैं उन सब का यूनिट ग्राम में है, तो किलोग्राम को हम ग्राम में कन्वर्ट कर लेंगे। किलोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करने के लिए हम 2 को 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारे पास आंसर आएगा 2000 ग्राम। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट एमसीक्यू है, मंदरजा जैल में से कौन सा ताल्लुक दुरुस्त है। 1 मिलीलीटर के अंदर 1 सेंटीमीटर क्यूब होते हैं, तो ऑप्शन जीम इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट एमसीक्यू है कि 50 मिलीमीटर लंबाई बराबर है, हमारे पास जो ऑप्शंस हैं उन सब का यूनिट मीटर है, तो मिलीमीटर को हम मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम 50 को 1000 से डिवाइड करेंगे, हमारे पास आंसर आएगा 0.05 मीटर। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट एमसीक्यू है, 25 सेंटीमीटर क्यूब बराबर है, और हमने ये रिलेशन पढ़ी है कि 1 मिलीलीटर इज़ इक्वल्स टू 1 सेंटीमीटर क्यूब, तो 25 सेंटीमीटर क्यूब इज़ इक्वल्स टू 25 मिलीलीटर्स, तो अलिफ ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। एमसीक्यू नंबर 9 है कि 1 किलोमीटर बराबर है, 1 किलोमीटर बराबर होता है 1000 मीटर्स के, तो जीम ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन है। एमसीक्यू नंबर 10 है कि पिपिट आमतौर पर इस्तेमाल की जाती है, तो चैप्टर में हमने डिस्कस किया है कि पिपिट को हम पेमाईशुदा माया के वॉल्यूम की मुंतकली के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो जीम ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। फिर हमारे पास क्वेश्चन नंबर 8.2 है, कॉलम अलिफ को कॉलम बे से मिलाएं। फर्स्ट वर्ड है हमारे पास मैस, तो मैस मालूम करने के लिए हम बैलेंस का इस्तेमाल करते हैं, तो मैस को हम बैलेंस के साथ मैच कर देंगे। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास लंबाई, लंबाई को हम मीटर रूल से मेजर करते हैं। इसके बाद है वॉल्यूम, तो वॉल्यूम को मेजर करने के लिए फ्लास्क का इस्तेमाल किया जाता है। फिर है वक्त, वक्त हम डिजिटल वॉच के ज़रिए मालूम करते हैं। और फिर है यूनिट, यूनिट के बारे में हमने पढ़ा है कि यूनिट जो है वो एक स्टैंडर्ड क्वांटिटी है, यानी एक मियारी मकदार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्तसर जवाब दीजिए। इसमें हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, फिज़िकल मकदार की तारीफ करें, तो इसका आंसर पेज नंबर 111 पर है। फिज़िकल मकदारों की डेफिनेशन हमने की थी कि फ़िज़िकल मकदारें वो मकदारें होती हैं जिनको मेजर किया जा सके, यानी जिनकी पैमाइश की जा सके, मसलन टाइम, लंबाई, मैस, वॉल्यूम वगैरह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रीफिक्स की तारीफ करें, इसका आंसर पेज नंबर 113 पर है। तो प्रीफिक्सेस क्या होते हैं? प्रीफिक्सेस वो अल्फाज या हरूफ होते हैं जो ऐसे यूनिट्स के शुरू में इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे मिली, सेंटी और किलो वगैरह। अगला सवाल है, मीटर रूल की तारीफ करें, इसका आंसर पेज नंबर 114 पर है। मीटर रूल वो पैमाइशी आला है जिसकी लंबाई 1 मीटर तक होती है, इस पर दर्जे लगे होते हैं और इसे आमतौर पर किसी चीज़ की लंबाई या दो नुकात के दरमियान फासले की पैमाइश करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1 क्यूबिक डेसीमीटर में कितने मिलीलीटर्स होते हैं। तो चैप्टर में हमने डिस्कस किया था 1 क्यूबिक डेसीमीटर इज इक्वल्स टू 1000 मिलीलीटर्स, तो इसका आंसर होगा कि 1 क्यूबिक डेसीमीटर में 1000 मिलीलीटर्स होते हैं। अगला सवाल है, 1 शमसी दिन में कितने सेकेंड्स होते हैं। 1 शमसी दिन के अंदर 24 घंटे 60 मिनट्स और 60 सेकेंड्स होते हैं, तो 24 आवर्स को हम 60 मिनट्स और 60 सेकेंड से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारे पास फाइनल आंसर आएगा 86,400 सेकेंड। तो 1 शमसी दिन में 86,400 सेकेंड्स होते हैं। ओके स्टूडेंट्स, आज का लेसन आपका यहीं तक है। इसमें आपको जो एमसीक्यूज और क्वेश्चन करवाए गए हैं इनको आप लोगों ने अच्छी तरह से लर्न कर लेना है। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।